الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما برادران ملت معزز سامعین اور ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، قرآن کریم کی 22 پارے کی ابتدائی آیتوں میں سے یہ ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے بنیادی عقائد میں سے ایک عقیدہ ختم نبوت کے سلسلے میں تفصیلات عرض فرمائی ہیں۔ محترم حضرات، حدیث پاک میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث وارد ہوئی ہے جس میں ہمیں اسلام کے بنیادی ارکان اور اسلام کے بنیادی عقائد کے سلسلے میں بڑی تفصیلات سے معلومات ملتی ہیں۔ اس حدیث کے راوی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تشریف فرما تھے، لوگ آپ علیہ الصلات والسلام سے مسائل پر گفتگو کر رہے تھے اور آپ لوگوں کے مسائل حل فرما رہے تھے۔ درمیان میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے لوگوں کی ساری توجہات اس شخص کی طرف متوجہ ہو گئی، مرکوز ہو گئی۔ واقعہ پیش یوں آیا کہ ہم لوگ بیٹھے بات کر رہے تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محو گفتگو تھے، اچانک باہر سے ایک شخص آیا۔ باہر سے جو شخص آیا تھا وہ توجہ کے لائق اس لیے تھا کہ اس کا حلیہ اور اس کی حرکتیں عجیب و غریب تھیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مجلس میں گفتگو فرماتے اور لوگ سماعت فرما رہے ہوتے تو درمیان میں بہت سارے لوگ آتے اور بیٹھتے تھے، مگر نیا مسئلہ پیش ایسے آیا کہ وہ جو شخص باہر سے آیا ہوا تھا اس کی حرکتیں عجیب تھیں، اس کا حلیہ عجیب تھا۔ کیسے؟ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ جیسے ہی اس شخص کی طرف لوگوں کی نگاہ پڑی تو ہم نے دیکھا کہ اس کے کپڑے بالکل سفید تھے، اس کا چہرہ حشاش بشاش تھا، نورانی چہرے والا تھا، بال بالکل سیاہ تھے، ایسے لگ رہا تھا جیسے ابھی ابھی نہا دھو کر کنگھی کر کے مسجد کو آیا ہوا ہے۔ ہمارے لیے حیرانی کی بات یہ تھی کہ اگر یہ کسی قریب کے گھر سے نہا دھو کر کپڑے بدل کر آیا ہے تو ہم میں سے کسی ایک کو اسے پہچاننا چاہیے تھا، مگر ہم میں سے کوئی ایسا شخص نہیں تھا جو اسے پہچان سکتا تھا۔ چنانچہ ہم لوگ حیرانی سے اسے دیکھ رہے تھے، یہ سوچ رہے تھے کہ یہ شخص کہاں کا ہے اور کون ہے، کہاں سے آیا ہے۔ اس نے مسجد میں داخل ہونے کے بعد جو حرکت کی وہ ہم سب کے لیے بڑے حیران کن تھی۔ حیرانی کی بات یہ تھی کہ وہ شخص لوگوں کے کندھوں کو پھلانگتا ہوا پہلی صف میں آنے کی کوشش کر رہا تھا، بلکہ آ گیا تھا۔ آپ علیہ السلام کی مجلس کا ادب یہ تھا کہ
कि लोगों को जहां मौका मिलता, जहां जगह मिलती वहां बैठ जाते थे। मजलिस के आदाब के खिलाफ था कि कोई शख्स लोगों को फलांगते हुए आए। यह आया हुलिया अजीब व गरीब, बल्कि पूरे को मुतवज्जह का मरकज, और जब अंदर आया लोगों को फलांगते हुए आया। तीसरी हरकत यह हुई कि जब वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल मुकाबिल बैठ गया तो आप अलैहिस्सलाम के राने मुबारक पर उसने हाथ रख दिया। जाहिर बात है सहाबा किराम निगाह उठाकर नहीं देखते थे, अदब के साथ बैठते थे। ये शख्स आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राने मुबारक पर हाथ रखा। अब तक इसने बात नहीं की थी, अब तक इसने जबान नहीं खोली थी, और जब बैठा तो उसने जब जबान खोली तो पूरा मजमा हैरान हो गया। क्यों? इसलिए कि उसने जो लफ्ज पहला जुमला जो कहा वो कहा या मोहम्मद, जबकि सहाबा किराम को हिदायत थी कि कोई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर ना पुकारे। सहाबा या रसूल अल्लाह कहते थे, या नबी अल्लाह कहते थे, या हबीब अल्लाह कहते थे, मोहम्मद कहकर कभी नहीं पुकारते थे, और पुकारने का हुक्म भी नहीं था। जबान खोली, या मोहम्मद। आप अलैहिस्सलात, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला बड़े जलाली इंसान थे, एक एक हरकत देखते जाते, ईमानी हरारत में इजाफा होता जाता, करीब वो जलाल में आ गए थे। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे अनवर, पुरसुकून चेहरे अनवर को देखकर खामोश रहते थे, मुस्कुरा रहे थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबा हैरान थे, मुताज्जिब थे, हजरत उमर परेशान थे, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतमईन मुस्कुरा रहे। आपकी मुस्कुराहट हजरत अबू बकर को रोके हुए थे। कहा या मोहम्मद, मैं आपसे चंद सवालात करना चाहता हूं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ठीक है करें, हम जवाब देने ही के लिए बैठे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसने पहला सवाल किया, मुझे बताइए इस्लाम क्या है, इस्लाम क्या है? आपने मुख्तसर अल्फाज में फरमाया इस्लाम यह है कि तुम सबसे पहले गवाही दो अल्लाह एक है, अल्लाह एक है, अंतशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। दूसरा रुकन यह है कि तुम गवाही दो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर की रसालत पर ईमान, और अल्लाह की वहदानियत पर ईमान। जब कोई बंदा ये कह देगा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलु, दायरे इस्लाम में दाखिल हो गया। फिर उसके बाद नमाज पढ़ना, रोजा रखना, जकात देना, और अगर आपके पास काबतुल्लाह तक पहुंचने की ताकत है तो हज करना, इन पांच अरकानों की अदायगी का नाम इस्लाम है। मुख्तसर अल्फाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। अब जब जवाब दिया उस शख्स को क्या कहना चाहिए था? शुक्रिया अदा करता, आपका शुक्रिया क्या आपने मेरे सवाल का जवाब दिया। बल्कि उसने क्या किया, उसने कहा शाबाश, सदकता, आपने सच कहा। सहाबा हैरान हुए, सवाल इसलिए कर रहा कि इसे जवाब नहीं मालूम, और जब जवाब मालूम हुआ ऐसे कर रहा जैसे ये उस्ताद है, तस्दीक कर रहा है। सहाबा हैरान थे। दूसरा सवाल उसने किया, कहा ईमान बताइए, ईमान क्या है? कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान यह है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, उसके रसूलों पर ईमान लाओ, उसकी किताबों पर ईमान लाओ, उसने जो जन्नत तैयार कर रखी है उस पर ईमान लाओ, उसने जो जहन्नम तैयार कर रखी है उस पर ईमान लाओ, तकदीर अच्छी और बुरी दोनों चीजें हैं उस पर ईमान लाओ, कयामत पर ईमान लाओ, यानी गैब की वो चीजें जिसकी कुरान और रसूल शहादत दे रहे हैं, जिसे हम देख नहीं सकते। अल्लाह को हम देख नहीं सकते, इससे पहले रसूलों को हम नहीं देख सकते, किताबों को हम नहीं देख सकते, हमने देखा नहीं उनकी असली हालत में। तकदीर कहते हैं हमने देखा नहीं है, जन्नत और जहन्नम हमने देखा नहीं है, कयामत हमने देखा नहीं है,
रसूल अल्लाह और उसके रसूल ने शहादत दी है, मानना पड़ेगा, ये ईमान है। तीसरा सवाल, जैसे ही दूसरा सवाल किया, जवाब दिया, फिर उसने कहा आपने सच कहा, सदकता, आपने सही कहा, शाबाश। तीसरा सवाल किया, तीसरा सवाल ये किया कि मुझे बताइए एहसान क्या है। आप अलैहि सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम हमारे आपकी नज़र में एहसान की तारीफ अलग है। हमने किसी को कुछ पैसे दे दिए, एहसान कर दिया, किसी ने किसी को कपड़ा पहना दिया, एहसान कर दिया। दीन की इस्तिलाह में इस एहसान का मफहूम यह है कि आप दुनिया में ऐसे जिंदगी गुजारो कि तुम अल्लाह को देख रहे हो, और अगर तुम्हारा ईमान इतना नहीं है कि तुम अल्लाह को देख सको तो कम से कम इतना यकीन कर लो कि अल्लाह तुमको देख रहा है। दुनिया की हर जगह में, हर मरहले में और हर मौके पर आपके अंदर ये एहसास जिंदा होना चाहिए कि मैं अल्लाह को देख रहा हूं। और अगर आपका ईमान इतना यकीन नहीं है तो आप कम से कम इतना समझ लें कि अल्लाह आपको देख रहे हैं। आपने जब ये जवाब दिया तो उसने कहा सच कहा आपने। फिर उसके बाद दो और सवाल किए, उसने एक सवाल कयामत के बारे में कहा, कयामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये अल्लाह का इल्म है, मेरे पास नहीं। किसी भी मुकर्रब बंदे को अल्लाह ने यह इल्म अता ही नहीं किया। मल मसूल अन्हा बिआलम मिन असाइल, जैसे तुमको नहीं मालूम वैसे मुझे भी नहीं मालूम। कोई मुकर्रब बंदा भी अल्लाह के इस इल्म को हासिल ही नहीं कर सका। कयामत कब आएगी, सिर्फ अल्लाह के पास इल्म, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्सा, कयामत का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास। उसने कहा कयामत की निशानियां तो होंगी। कहा ठीक, मैं निशानियां बतला देता हूं। बहुत सारी अहादीस में निशानियां बहुत सारी बतलाई गई हैं। इस हदीस में एक निशानी ये बयान की गई, फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत के करीब ना अहल लोग ओहदों और कुर्सियों पर बैठेंगे। ओहदा किसे दिया जाता है, जो अहल हो, जो जिसके जरिए उम्मत को फायदा पहुंचता। ना अहल लोगों को ओहदा नहीं दिया जाता। कयामत के करीब ना अहल लोग ओहदों पर बैठेंगे। बच्चे वालिदैन की नाफरमानी करेंगे, और कयामत के करीब गरीब लोग मालदार होंगे। गुर्बत से मालदारी की तरफ आना बुरी बात नहीं है। इस हदीस में कहा गया वो गरीब जो कल तक जिसके पास चप्पल तक पहनने की ताकत नहीं थी, कयामत के करीब मालदार होगा और वो अपने माल पर फख्र करेगा, बिल्डिंग बनाएगा, कहेगा मेरी बिल्डिंग उससे बड़ी है। ये तथावलूना फिल बुनियान, इमारतों पर फख्र करेंगे, मेरी इमारत उससे ऊंची है, ये मैंने दिया है, ये मैंने काम किया है, ये मेरा है। हर नेक काम करने के बाद वो अपने माल पर फख्र करेगा। ये कयामत के करीब की निशानियां। ये सवालात उसने किए और उसके बाद वो वहां से उठकर चला गया। सहाबा हैरान के हैरान थे, पता नहीं चला कि ये शख्स था कौन, आया कौन, क्या किया उसने, क्या सवालात किए। सहाबा हैरानी से उसके सवालात सुन, हैरानी से उसे देखते रहे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवाबात सुनते रहे, फिर खामोशी के साथ उठकर चला गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा सहाबा हैरान है, जानना चाहते हैं कौन है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये जो शख्स जो अभी बाहर गया है उसे बुलाकर लाओ। जो शख्स लम्हा पहले बाहर गया था, सहाबा कहते हैं मदीने के चप्पे चप्पे में ढूंढ डाला, कहीं नहीं मिला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, हजरत उमर बड़े जलाली इंसान थे, देख रहे थे, बहुत ही ज्यादा पुरजोर हैं और जानने के लिए बेताब हैं। हजरत उमर से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, उमर जानते हो कौन शख्स था जो आया था। हजरत उमर ने सर झुकाकर कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह और उसके रसूल ज्यादा जानते हैं।
हम क्या जाने, हम तो हैरान हैं, परेशान हैं, आप बताइए कौन था वो। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो जिब्राइल थे। फइन्नहू जिब्राइल, वो जिब्राइल थे। क्यों क्यों आए थे? वो तो फरिश्ते थे, इंसान की शक्ल में तुम्हारे पास आए थे ताकि अल्लाह अपने दीन को तुम तक पहुंचा सके। अताकुम युअल्लिमकुम दीनकुम, वो तुम्हारे पास इसलिए आए थे ताकि तुम्हारा दीन तुम तक पहुंचा सके। उन्होंने इंसानी शक्ल क्यों इख्तियार की? वो हालात ऐसे कैसे बनाए? उन हालात को उन्होंने ऐसे क्यों क्रिएट किया? ताकि तुम लोग उसकी तरफ मुतवज्जह हो सको। कोई आम शख्स आएगा ऐसे ही सवाल करता और मैं ऐसे ही जवाब दे देता तो उस बात की अहमियत नहीं रहती। उसने जो सवालात किए थे वो तुम्हारे दिलो दिमाग में बिठाना चाहता था। वो अकीदे की बातें थी, वो ईमान की बातें थी, वो इस्लाम के बुनियादी अरकान की बात थी। बहैसियत मुसलमान जिन चीजों को जानना, जिन चीजों पर अमल करना, जिन चीजों का इस्तेहजार होना और जिन चीजों के बारे में जिंदगी भर अमल करना है, वो बातें बहुत अहम थी। उसे ऐसे ही सवाल करके जवाब कानों में नहीं डाला जा सकता था। हालात हमने ऐसे बनाए ताकि तुम उस शख्स को गौर से देख सको, उसकी तरफ मुतवज्जह हो सको, उसकी एक एक हरकत को देख सको और जब जो वो जबान खोले उसके एक एक सवाल को गौर से सुन सको और उसके बाद जब मैं जवाब दूं एक एक लफ्ज तुम्हारे दिल में नक्श हो जाए। इस्लाम क्या है? जैसे ही कोई पूछे इस्लाम क्या है तो आपके सामने ये वाकया सामने आ जाए। जैसे ही कोई पूछे ईमान क्या है, ये वाकया आपके सामने आए। कोई कयामत के बारे में पूछे, ये वाकया सामने आए। कयामत की निशानियां पूछे, आपके सामने ये वाकया हो। इस हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के बुनियादी अकायद और इस्लाम की बुनियादी बातें बयान की हैं जिसका हर एक मुसलमान के जहन में नक्श होना और दिल में बैठना जरूरी है। बहुत सारी बातों में से इसमें एक बात रसूलों पर ईमान की थी, अल्लाह के रसूल पर ईमान की बात थी। यानी अल्लाह ताला ने इंसानों की रुश्द व हिदायत, इंसानों की फलाह व बहबूदगी और इंसान को सीधे राह पर रखने के लिए अंबिया किराम का सिलसिला शुरू किया था। ये सिलसिला हजरत आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने शुरू फरमाया। जब कभी भी इंसानों को इंसानियत की तालीम, अल्लाह और उसके रसूल की तालीम की ज़रूरत पड़ी, अल्लाह ने एक नबी को भेजा। उस वक्त की जो खराबियां थीं उन खराबियों को दूर किया और उनको अच्छाई की तालीम दी, वहदानियत की तालीम दी, दीन की तालीम दी और ये सिलसिला चलता रहा। रिवायात के मुताबिक 1,24,000 से ज़ायद अंबिया किराम, तकरीबन 1,24,000 अंबिया किराम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए जिन्होंने इंसानों को इंसानियत का रास्ता दिखाया, सीधा रास्ता दिखाया। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस मुबारका में जितने अंबिया इस दुनिया में गुजरे हैं सब रसूलों पर ईमान लाने और उनकी तस्दीक करने का लाजमी जुज करार दिया है। हमारा ईमान होना चाहिए। गुजरे हुए किसी भी नबी का इनकार हम नहीं कर सकते। अगर हमने किसी नबी का इनकार किया हमारा दायरे ईमान से निकल जाना लाजिम है, हमारे अकीदे में दाखिल है। और फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, इस बात का ईमान लाना जरूरी है। अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कहना काफी नहीं है, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहना लाजिम है। अगर हम सिर्फ ये कहें कि अल्लाह एक है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह का रसूल नहीं मानते, हमारा ईमान ही नहीं है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत में जहां रिसालत पर ईमान है वहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानना जरूरी है। अल्लाह ताला ने अंबिया किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के
सिलसिले को जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खत्म फरमा दिया है। आप जहां इमामुल अंबिया महबूब खुदा ताजदार अंबिया हैं, वहीं आप अलैहिस्सलाम खातमुल अंबिया भी। ये हमारा ईमान होना चाहिए, ये हमारा अकीदा होना चाहिए। जैसे हमने रसूलुल्लाह को रसूल मान लिया, और अगर हमने रसूलुल्लाह को आखिरी रसूल नहीं माना तो फिर भी हम मुमिन नहीं हो सकते, हमारा कुफ्र लाजिम आ जाएगा। अकीदा बुनियादी अकीदा है, ये दीन की असास है, इसका मानना जरूरी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल भी माने और आखिरी रसूल भी माने, और ये अकीदा रखें कयामत तक के लिए अब कोई नबी आने वाला नहीं है, अल्लाह ने मोहर लगा दी है। अब कयामत तक के लिए जितने भी लोग आएंगे सबके नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। कुरान करीम की मुख्तलिफ आयतों में इस बात की वजाहत कर दी गई है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और आखिरी रसूल हैं। मकाना मोहम्मद नबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूल अल्लाह व खातमन नबी। क्या कहा गया इसमें कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और खातमुन नबीयीन, दोनों चीजों की वजाहत कर दी गई। हमारा ईमान है, लाजिमी जुज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान करीम की बहुत सारी आयतों में खत्म नबुव्वत की वजाहती तफसीलात बयान की गई है। साथ में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में मुख्तलिफ अंदाज से ये बात समझाई है कि मैं आखिरी रसूल हूँ, मेरे बाद कोई रसूल आने वाला नहीं है। इसलिए अगर मेरे बाद कोई नबी आएगा, नबूवत का दावा करेगा, तो तुम ही मानना नहीं है, और उस शख्स को किसी भी लिहाज से दायरे ईमान में शामिल करना नहीं है। क्योंकि नबूवत के किसी भी हिस्से का अगर किसी ने जरा भी दावा किया, वो मुसलमान हो ही नहीं सकता। तुम्हें पूरे शब्द मत के साथ उसका इनकार करना है, और बगैर कुछ सोचे समझे इनकार करना है। अगर किसी शख्स ने नबूवत का दावा किया, हम ये ना सोचे ये बड़ा अच्छा इंसान है, ये बड़ा होशियार इंसान है, इसकी बात सुनने में क्या हरज है, थोड़ी देर इसकी बात सुनकर देख लेंगे। नहीं, कतान इजाजत नहीं है, आप उसके एक जुमला नहीं सुन सकते, इजाजत ही नहीं है, हम उसकी बात सुन ही नहीं सकेंगे, इजाजत नहीं है। कोई भी शख्स नबुव्वत का दावा करता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां ये फरमाया मैं आखिरी नबी हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, वहीं आपने फरमाया हां मेरे बाद कुछ लोग नबुव्वत का दावा करेंगे करेंगे, उनका काम नबुव्वत का दावा करना है। हमारा क्या, हमारा ईमान इतना मजबूत हो कि हम सिरे से उनका इनकार करेंगे। आप अलैहिस्सलाम ने इतनी कतईयत के साथ फरमाया, आपने फरमाया कयामत कयामत उस वक्त तक नहीं आएगी जब तक 30 ऐसे दज्जाल जो अपनी नबुव्वत का दावा करेंगे, कहेंगे मैं नबी हूं, मेरे पास वही आ रही है, मैं अल्लाह की बातें तुम तक पहुंचाता हूं, ऐसा दावा 30 लोग कयामत तक करेंगे। मगर याद रखो उनकी बात मत मानो, मैं ही आखिरी नबी हूं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से तशरीफ ले गए, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद से अब तक का दौर, यह हिजरी 1444 की हिजरी है, यह हिजरत का है। उससे पहले के 10 साल 13 साल और मिला लीजिए, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के मुकर्रमा में आपने जिंदगी गुजारी थी, 1450 साल से ज्यादा का अरसा गुजर चुका है। मुख्तलिफ लोग आए, सैकड़ों लोग आए जिन्होंने नबुव्वत का दावा किया,
आप अलैहिस्सलाम ने खुसूसियत के साथ 30 लोगों का जिक्र किया जो अपनी नबूवत का दावा करेंगे। 30 लोगों की नबूवत के दावे का मतलब यह है कि वो 30 अफराद ऐसे होंगे जो मुआशरे में अपना नक्श छोड़ेंगे, जो अपने एक जमात बनाएंगे, अपना एक ग्रोह बनाएंगे, अपना एक ग्रुप बनाएंगे और लोगों को गुमराह करने की कोशिश करेंगे। ऐसे लोगों से होशियार रहें। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं कसरे नबूवत की आखिरी ईंट हूं। नबूवत का जो महल है उस महल की मैं आखिरी ईंट हूं। अब मेरे बाद इस महल में कोई और ईंट रखी नहीं जाएगी। आपने मिसाल दी, क्या मिसाल दी? फरमाया, याद रखो मेरी मिसाल उस शख्स की सी है जिसने घर बनाया, बड़ा खूबसूरत, बड़ा आलीशान। उस महल में इस कदर खूबसूरत चीजें हैं, वो महल इस कदर आलीशान है, इस कदर दिलकश है, इस कदर दीदा जेब है, इस कदर आंखों को खीरा करने वाला है। लोग उस महल को देखकर अश अश करते हैं, कहीं कोई कमी नजर नहीं आती। रिहाइश की, साजो सामान की, ऐशो आराम की हर चीज मौजूद है। वो महल ऐसा खूबसूरत महल है जिसे लोग देखकर दंग रह जाते हैं, मगर उस महल में एक कमी नजर आती है। क्या कमी? पूरे महल में खूबसूरत अशिया के बावजूद एक ईंट की जगह खाली है, बस एक ईंट की जगह। हर शख्स पूरा महल घूमता, देखता, अश अश करता रहता, फिर उसके बाद उस खाली ईंट पर खड़े होकर यह कहता, काश इस खाली ईंट की जगह एक ईंट रख दी जाती, इस महल की सारी खूबसूरती दुगना हो जाती। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो जो पूरा महल है वो अंबियाए किराम है, वो कसर नबूवत है, वो आखिरी ईंट जो वहां रखनी बाकी थी वो मैं था, वहां रख दी गई। अब नबूवत का पूरा महल खूबसूरत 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 बनकर तैयार हो गया। अब इस महल में किसी किस्म की कोई कमी नहीं है, यहां किसी और ईंट की जरूरत नहीं, यहां किसी और तरमीम की जरूरत नहीं है, यहां किसी और ज्यादती की जरूरत नहीं है, यहां किसी और किसी भी चीज की कमी की जरूरत नहीं है। बस अब यह महल तामीर है, अब यह मुकम्मल है। वो जो एक ईंट रखनी थी वो भी रख दी गई। अब कोई कहने वाला ये नहीं कह सकता कि यह नामुकम्मल है, कोई कहने वाला ये नहीं कह सकता कि यह नाकिस है, कोई कहने वाला ये नहीं कह सकता कि यह अच्छी नहीं है। बस मेरे आने के बाद अल्लाह ने अपने दीन को कामिल और मुकम्मल कर दिया। अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम नियमती व रदीतु लकुम अलइस्लाम दीना। पता चला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के आखिरी नबी हैं। हाँ, दीन को चलना है, दीन की तालीमात को जगाए रखना है और दीन की तालीमात को जिंदा रखना है। ये काम कौन करेगा? ये काम उलमा के जिम्मे किया गया और ये काम उम्मत के हर हर फर्द के जिम्मे किया गया। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिलमारूफ। ये काम करने का ये मतलब नहीं कि आप नबी हो गए, बल्कि आप नबी के वारिस हैं, आपको कार्य नबूवत अंजाम देना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुख्तलिफ हैसियतों से मुख्तलिफ अवकात में मिसालें देकर फरमाया कि मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तुम में हर कोई ये न समझ ले कि मेरे बाद ये इंसान बड़ा है इसलिए ये नबी बनेगा। नहीं, मेरे बाद चाहे कितना भी बड़ा इंसान क्यों ना आ जाए नबी नहीं हो सकता, मैं ही आखिरी नबी हूं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला एक जलील कद्र सहाबी थे, बड़े होशियार, बड़े चालाक, दीन के मामले में बड़े हसास, बड़े मोतदिल मिजाज, बड़े इंसाफ पसंद, हक को इंसान, बेबाक इंसान। खूबियां ही खूबियां थी उनके अंदर। आप अलैहिस्सलाम ने उनकी खूबियां देखी, उनकी अच्छाइयां देखी, दीन की तड़प देखी, दीन का वलवला और जज्बा देखा। उसके बाद फरमाया, उमर
अगर मेरे बाद नबुवत का सिलसिला रहता, अल्लाह उमर को नबी बनाता। यानी जहां उमर की फजीलत बयान की गई, वहीं ये बतला दिया गया मेरे बाद कोई भी बड़ा इंसान नबी नहीं बन सकता, उमर जैसा इंसान भी नबी नहीं बन सकता। ये वक्त का जलीलुल कद्र इंसान है, होशियार और चालाक इंसान है, गय्यूर और गैरतमंद इंसान है, हक्को और बेबाक इंसान है, मगर नबूवत के दर्जे को नहीं पहुंच सकता। हां, खिलाफत मिलेगी इसे, ये खलीफा बनेगा, ये अमीरुल मोमिनीन बनेगा, और इसकी वजह से इस्लाम को तकवियत मिलेगी। एक मरतबा हजरत अली रजी अल्लाह तआला तबूक का मौका था, एक जंग में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, उसे गज़वे तबूक के नाम से याद करते हैं। उस गज़वे में सहाबा किराम की बड़ी तादाद निकली थी। आप अलैहिस्सलाम का मामूल था कि जब मदीने मुनव्वरा से निकलते, आप अपने पीछे किसी ऐसे इंसान को छोड़ते जो आपके बाद इमामत संभाले, मदीने की औरतों की हिफाजत करे, वहाँ के बच्चों का ख्याल रखे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला को उस वक्त कहा, फरमाया कि मैं हम जा रहे हैं, आप मदीने की हिफाजत करें, यहाँ के बच्चों की, यहाँ की औरतों की। हजरत अली ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, जिहाद जैसे अमल को छोड़कर आप मुझे बच्चों और औरतों की हिफाजत के लिए भेज रहे हैं, मैं यहाँ रहूँ? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अली, मैं तुम ही इसलिए नहीं छोड़ रहा हूँ कि तुम्हारा मकाम छोटा है, कि तुम बच्चों की हिफाजत करो, औरतों की निगरानी करो। देखो, तुम्हारे मेरे दिल में तुम्हारा वही मकाम है जो हजरत मूसा के दिल में हारून का था। यानी तुम ऐसे ऐसे छोटे काम करने के लिए नहीं हो, ये जो काम मैं तुम्हें सौंप रहा हूं बहुत बड़ा काम है। मेरे बाद यानी मैं न रहूं तो तुम्हें इन बच्चों की, इन औरतों की हिफाजत करना है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहने के बाद फौरन एक और जुमला कहा, कहीं ऐसा ना हो कि लोग आप अलैहिस्सलाम के बाद हजरत अली को नबी मान लें। फौरन फरमाया, याद रखो, मूसा अलैहिस्सलाम के दिल में जो मकाम हारून का था वो था, मगर मेरे बाद कोई और आदमी नबी बनने वाला नहीं है। कोई ये ना समझ ले कि मैंने इनको हजरत हारून के मकाम पर खड़ाया है तो इसका मतलब ये नहीं कि हजरत अली बाद में चलकर नबी बनेंगे। नहीं, आपने हर हर मौके पर मिसालों के जरिए वजाहत फरमाई, मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं। लिहाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबा किराम को और आने वाले लोगों को मुतवज्जह किया था कि मैं नबी हूँ और आखिरी नबी हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। हाँ, कुछ लोग आएंगे जो मेरी नबूवत का दावा करेंगे, अपने आप को कहेंगे वही आ रही है, कहेंगे मैं नबी हूँ। लोगों, हरगिज ना मानना। सिर्फ नहीं मानने की बात नहीं है, बल्कि कहा गया कि उस फितने को सर उठाने न दें। यही हमारे लिए पैगाम है। खत्मे नबूवत का अकीदे का मसला है कि हम किसी के बारे में सुने कि फुला नबूवत का दावा कर रहा है, हमारा ईमान इतना मजबूत हो कि हम मचल जाएं, हम बर्दाश्त ना करें कि कोई शख्स नबूवत का दावा कर रहा है और फिर वो हमारे सामने, नजरों के सामने ऐश कर रहा है। नहीं, उसके खलक कुमा करने का इरादा हो जाए। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से तशरीफ ले जाते ही बहुत सारे फितने उठे, आप जानते हैं। इर्तिदाद का फितना उठा, यानी कमजोर दिल के मुसलमान फिर कुफर की तरफ लौट गए। कुछ लोग जिनका ईमान अभी कमजोर था, जिहाद से इनकार कर दिया कि हम जिहाद नहीं करेंगे। कुछ लोगों ने जकात का इनकार कर दिया, और बहुत सारे लोग ऐसे भी निकले जिन्होंने नबी होने का दावा किया। मुद्दईया ने नबूवत खड़े हुए, आप अलैहिस्सलाम की पेशिनगोई सच साबित हुई। अस्वद अनसी झूठा नबी साबित हुआ, उसने नबूवत का ऐलान किया। मुसैलमा कज़्ज़ाब जिसने नबूवत का दावा किया, मर्द तो मर्द
औरतों में शुजा नामी एक औरत ने ऐलान कर दिया कि मैं नबिया हूं, मैं नबी हूं। याद रखें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशींगोई के मुताबिक नबुव्वत के झूठे दावेदारों ने ऐलान जरूर किया, मगर उस वक्त के मुसलमानों ने दिल में ईमान मजबूत रखने वाले गय्यूरों ने, अमीरुल मोमिनीन ने, किबार सहाबा ने बर्दाश्त नहीं किया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत पर, बल्कि खत्म नबुव्वत के बाद कोई शख्स अपने नबुव्वत होने का ऐलान करे, बर्दाश्त नहीं किया। जानते हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक के बारे में कैसे थे? पूरी तारीख पढ़कर देखिए, नरम दिल इंसान, हमदर्द इंसान, खैर खाह इंसान, किसी को किसी भी थोड़ी सी तकलीफ में देखना पसंद नहीं करते थे, ऐसे इंसान थे वो। मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद जब हालात ने रुख पलटा, मुर्तदीन की जमात, मानीन ज़कात की जमात और नबुव्वत का नया दावा करने वालों की जमात जब खड़ी हुई, इस इंसान को अल्लाह ने वो हिम्मत, वो हौसला, वो ताकत, वो अज़्म और वो इरादा दिया, खड़े हो गए और कहा कि इनमें से जो शख्स भी किसी भी चीज का ज़कात के देने वालों से कहा ज़कात नहीं दोगे, मुर्तद्दीन उनसे कहा, मुद्दईया ने नबुव्वत से कहा कि अगर अपनी बातों से नहीं पलटोगे तो मैं अकेला उनके साथ जिहाद करूंगा, जिहाद करने के लिए तैयार हो गए, उनसे अकेले निमटने के लिए तैयार हो गए। उनका अज़्म ही था। सिर्फ 2 साल की कलील सी मुद्दत में इन तमाम फितनों का हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला ने खात्मा फरमाया। वह अस्वद अनसी झूठा साबित हुआ, मारा गया। मुसैलमा कज़्ज़ाब झूठा साबित हुआ, मारा गया। अल्लाह अकबर, सहाबा किराम के का यह अमल हमें बतला रहा है कि अगर कभी भी ख़त्म नबुव्वत पर आँच आए, नामूस रिसालत पर आँच आए, हमारा ईमान गवारा न करे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हर्फ आइन भी आए। अब्दुल मलिक बिन मरवान के ज़माने में हारिस नामी एक शख्स ने नबुव्वत का दावा किया, जैसे ही पता चला बुलाया, कत्ल किया, सूली पर लटका कर छोड़ दिया, बर्दाश्त ही नहीं किया। हिंदुस्तान जब अभी गैर मुनकसिम था, अभी ये आज़ाद नहीं हुआ था, जब पूरा मुल्क अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ने में मसरूफ था, उनके खिलाफ मंसूबे बनाने के लिए तैयार खड़ा था, उस वक्त उलमाए किराम की कुर्बानियाँ भी बड़ी थी। पूरे मुल्क के मुसलमान, बल्कि उलमाए किराम अंग्रेज़ों के खिलाफ जिहाद का फतवा दे चुके थे। उलमाए किराम ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने को जिहाद का फतवा दिया था और सब बरसरे पैकार थे। ऐसे मौके पर अंग्रेजों को अपना कोई हमनवा नहीं मिल रहा था, कोई मुसलमान ऐसा नहीं मिल रहा था, या खासकर कोई ऐसा आलिम नहीं मिल रहा था जो इस्लाम के, बल्कि इस मुल्क में इस्लाम को कमजोर कर सके। बदकिस्मती से एक शख्स उनके हाथ लग गया, बदकिस्मती से एक शख्स उनके हाथ लग गया, जिसे आज हम मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी के नाम से याद करते हैं। इस शख्स ने सबसे पहले अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद करने से मना कर दिया। उसने उस फतवे को गलत साबित किया, मिला कमजोर पहलू मिला, फौरन अंग्रेजों ने उसे हमनवा बनाया, माली इमदाद की, सहूलतें फराहम की, और फिर उसके बाद उसने नबुव्वत का दावा किया और उसके बाद उसको अंग्रेजों के मुख्तलिफ ममालिक से मजबूत मुआवन तआवुन की वजह से, मदद की वजह से जो हश्र हुआ, कादियानी जिस अंदाज से फैली और उसकी वजह से इस्लाम को जो नुकसान पहुंचा, वो आज हमारे सामने। फितने कादियानियत ने इस्लाम को बड़ा धक्का पहुंचाया है।
बड़ा नुकसान पहुंचाया है। इसने शहर में, कूचों में, खासकर देहातों और गांव, छोटे छोटे गांव में पहुंचकर इनफिरादी एक एक फर्द से मिलकर मेहनत करके, हमने अपने अतराफ सुन रखा होगा, दूसरे शहरों के अतराफ सुनकर देखिए, देहातों के देहात कादियानियत के जद में आ गए। बहुत बड़ा नुकसान है ये सब। खत्मे तहफ्फुज़े नबूवत के सिलसिले में हमें होशियार होने की ज़रूरत है। ऐसे लोग जो खत्मे नबूवत के कायल नहीं हैं, ऐसे लोग जो ये कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद भी एक नबी है जिसको हम मानते हैं, ऐसा शख्स दायरे इस्लाम से बाहर है। उनका कलाकुमा करने, उनको सीधा रास्ता दिखाना हमारी दीनी जिम्मेदारी है। हम ये ना सोचें वो उसका अकीदा है, छोड़ दें, नहीं, बल्कि हम मजबूत रहें और जहां कहीं भी ऐसे फितने उठते हैं उनको ख़त्म करने की हम भरपूर कोशिश करें। कोशिश का मतलब ये है, जो लोग इस फील्ड में लगे हुए हैं, जो लोग इस काम में लगे हुए हैं, जो खत्मे नबूवत के तहफ्फुज में लगे हुए हैं, ऐसे लोगों का हम साथ दें, उनका तआवुन करें और उनके साथ मिलकर हम खुद काम करने की कोशिश करें। आज भी ये फितना उरूज पर है। आज भी भोले भाले लोग जिनको इल्म नहीं है, जो ज़्यादा जानकारी नहीं रखते, बड़ी बड़ी खुश उसलूबी के साथ ये लोग उनके दिलों में घुसने की कोशिश करते हैं। दावत व तबलीग की राह में लगे हुए वो लोग अच्छा जानते हैं, अच्छी तरह जानते हैं, जो गांव गांव पहुंचते हैं और ऐसे पसमानदा इलाकों में पहुंचते हैं जहां दीन मुश्किल से उन तक पहुंचता है, या वो माली हैसियत से परेशान हैं, या दीनी तालीम से बहुत ज़्यादा दूर हैं। ऐसे लोगों पर ये मेहनत करके गांव के गांव लोगों को कादियानी बना देते हैं। ऐसे लोगों से होशियार रहने के, या वो लोग, वो तहरीकें, वो जमातें जो गाँव में पहुँच कर देखती हैं ऐसी चीज़ों को और उनको कलामा कुमा करने की कोशिश में लगे हुए हैं, उनका साथ देने की हमें जरूरत। हमारा ईमान होना चाहिए, हमारा ईमान इस कदर मजबूत होना चाहिए कि हम ये चीज़ें हरगिज़ हरगिज़ बर्दाश्त न करें, यकीदा रखें। बल्कि होना चाहिए, इसे समझाने की भी ज़रूरत नहीं है कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं और अल्लाह के आखिरी रसूल हैं। अब आपके बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। हमारा दीन इतना कामिल, इतना मुकम्मल और इतना बेहतरीन है कि अब इसमें किसी और इजाफे की ज़रूरत नहीं है, ये मुकम्मल है। जो तालीमात दी गई हैं वो काफ़ी हैं क़यामत तक के आने वाले इंसानों के लिए, इसलिए इसमें किसी और नबी के इजाफे की कोई गुंजाइश नहीं है। ये हमारा अकीदा होना चाहिए और हम इसी अकीदे को मजबूत करने की हमें कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह हम सबको ख़त्मे नबूवत के तहफ्फुज़ पर यकीन करने और उसे आगे बढ़ाने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।